अल्लाह स्टूडेंट्स वर्च यूनिवर्सिटी में खुश आम लीद उम्मीदा कि आप ठीक ठाक होंगे और एग्ज़ाम्स होने वाले हैं आजकल कल डेट शीट बनाई जा रही है और डेट शीट में कुछ मसाइल आ रहे हैं सबसे पहला मसला ये है कि डेट शीट आप बना लेते हैं लेकिन फिर आपको उसमें कुछ चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है तो बनी हुई डेट शीट को फिर आपने कैसे चेंज करना है वो भी इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं दूसरा ये है कि जब आप डेट शीट बनाने लगते हैं तो वहाँ पे मैसेज आ रहा होता है कि सेंटर रिज़र्व कि ये वाला सेंटर रिज़र्व है को चूज़ एन अदर तो आप उसका क्या है हल करना है आपने तीसरा ये है कि कुछ स्टूडेंट की ये आई है क्यूरी के उनके सब्जेक्ट तो छः थे लेकिन डेट शीट में चार शो हो रहे हैं अब उस मसले का क्या करना है तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं और कोशिश करते हैं इनका मस, इस मसले का हल बताने की और मसले को कैसे हल करना है वो तरीका कार सारा उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो और वैसे ही देखते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो के हवाले से वीडियोस जो भी बनती हैं वो आप तक पहुंचती जाएं अब आ जाएँ एग्ज़ाम के हवाले के ऊपर डेट शीट आ चुकी है और लास्ट डेट छः फरवरी है बनाने की बगैर किसी फाइन के होपफुली सब ने बना ली हो गई अब बनाने के दौरान या उसके बाद जिन्होंने बना ली है सबसे पहले मसला ये है कि डेट शीट को कैसे चेंज करना है डेट शीट को चेंज करने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक तो इसी पेज के ऊपर लास्ट में एक ईमेल दी हुई है डेट शीट एट रेट वी यू डॉट पी के उसके ऊपर आप मेल कर सकते हैं और दूसरा तरीकाकार ये है कि आपने जाना है वर्चुअल यूनिवर्सिटी की साइट के ऊपर और बिल्कुल लास्ट में ये वाला जो बटन है कंटेक्टास् उसको जब आप क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज ओपन होगा उसके बाद आपने जाना है हेल्प में हेल्प जैसे ही ओपन होगा इस तरह का इंटरफेस आएगा उसमें आपने वीडियो स्टूडेंट होते हुए आपने अपना एल एम एस आई डी आपका जो एल एम एस आई डी है उससे आपने इसको लॉग इन कर लेना है लॉगिन करने के बाद आपने जाना है जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि पांच आपके पास इंटरफेस हैं माई कोर्सेस डायरेक्टर रेट ऑफ फाइनेंस एग्जामिनेशन आई डिपार्टमेंट मार्केटिंग, रजिस्ट्रार ऑफिस और ट्रांसमिशन आपने जाना है एग्जामिनेशन ऑफिस को क्लिक करना है आपने उसके बाद आपने आपने जाना है कंडक्ट में कंडक्ट के बाद आपने सेकंड जो है डेट शीट क्यूरीज इसमें जानेंगे और जैसे ही उसको क्लिक करेंगे तो फिर इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होगा जिसमें आपने मुकमली मकम्मल तौर पर प्रॉपरली लिखना है कि रिस्पेक्टस ड्यू टू सम पर्सनल रीजंस आई वांट टू चेंज माई डेट शीट एल्सो डेट्स एंड डेट शीट जिस तरह भी आप उसको लिखना चाहें ये आपकी अपनी वो कम्युनिकेशन है कि आपने किस तरह उसको क्लियर करना है और उनको बताएं कि डेट शीट भी चेंज करनी है और अगर सेंटर चेंज करना चाहते हैं वो भी और लिख के आपने प्रॉपरली रीज़न के साथ आपने इसको कर देना है सबमिट ये नीचे सबमिट का बटन है सबमिट करने के बाद आपने दो घंटे बाद तीन घंटे बाद इसको चेक करते रहना है क्योंकि आज दो तारीख है तो इसमें चौबीस घंटे भी लग सकते हैं चौबीस घंटे के बाद भी रिस्पॉन्स आ सकता है जब रिस्पॉन्स आएगा तो वो ऐसा नहीं होगा कि वो डेट शीट चेंज हो चुकी होगी ऐसा नहीं होगा इसी थ्यूरी के नीचे एक रिप्लाई होगा यूनिवर्सिटी का कि हम आपकी डेट शीट को रीसेट कर रहे हैं यानी वो डिलीट कर देंगे पहली बनी हुई डेट शीट को और आपसे पूछेंगे कि हम डिलीट कर रहे हैं अगर इसमें आप दोबारा अपडेट शीट बनाते हैं ऐसी आपको सीट्स नहीं मिलती हैं, या कैंपस से रिज़र्व आता है तो फिर इसमें यूनिवर्सिटी की ज़िम्मेदारी नहीं होगी ये ज़िम्मेदारी स्टूडेंट की होती है कि वो चेंज करवाना चाह रहा है तो आप उस रिप्लाई में फिर आप दोबारा से उसको यस या नो करेंगे अगर आप वाकई डिलीट करवाना चाहते हैं डेट शीट रीसेट करना चाहते हैं तो फिर आप उसको कहेंगे कि जी हाँ जी मैं डेट शीट आप जो है बना लूँगी ये बना लूँगा आप मेरी डेट शीट को रीसेट कर दें तो आपकी कन्फर्मेशन के बाद फिर वो डेट शीट को रीसेट कर देंगे और फिर आपने जाके अपनी डेट शीट को दोबारा से बना लेना है सबसे पहले तो ये बात हो गई और दूसरी बात यह है कि पेपर आ, सेंटर जो आपके ना रिज़र्व आ रहे हैं ठीक है एक तो मैं आपको ईमेल बता देता हूँ उसके ऊपर आपने अपनी वर्चुअल यूनिवर्सिटी ईमेल्स इस्तेमाल करते हुए मेल करनी है पर्सनल ईमेल नहीं करनी पर्सनल ईमेल आपको पता है कि जो ऐट द रेट जी होती है वो पर्सनल है और आपकी आई डी एट रेट वी यू ई डी यू डॉट पी के वो वाली आपकी होती है वी यू ई मेल में फ़र्ज़ करके लिख देता हूँ इस तरह करके आपकी एक आई डी होगी ठीक है इसमें लास्ट में आपका नाम होता है नाम के थ्री डिजिट्स और फिर एट द रेट वी यू डॉट ई डी यू डॉट पी के इस ई मेल के ऊपर आप इस ई मेल को, इस को इस्तेमाल करते हुए आप ई मेल करेंगे डेट शीट ऐट दी रेट वी यू डोट ई डी यू पी के इस मसले इस ई मेल के ऊपर आपने इसको इस्तेमाल करते हुए यानी इससे इस पर भेजेंगे आप अपना पूरा मसला कि आप कहाँ रहते हैं और जो किस सेंटर में आप सिटी में एग्जाम्स देना चाह रहे हैं और वहाँ पे जो सीट्स रिज़र्व आ रही हैं तो फिर इसका जो भी सलूशन होगा वो यूनिवर्सिटी आपको ईमेल में बताएगी और साथ में आपने दूसरा काम ये करना है कि जैसे ही सपोर्ट सिस्टम में हमने लॉगिन किया हुआ है लॉग इन करने के बाद आप जाएंगे एग्जामिनेशन में और एग्ज़ामिनेशन के बाद फिर आपने कंडक्ट में जाना है और यहाँ पे डेट शीट क्यूरी को सिलेक्ट करते हुए आपने यहाँ पे ठीक है जी तो क्यूरी डेट शीट में आपने जाना है दोबारा से मैं आपको कर देता हूँ एग्जामिनेशन एग्ज़ामिनेशन के बाद आपने कंडक्ट में कंडक्ट के बाद आपने डेट शीट क्यूरीज ठीक है इसमें आपने प्रॉपरली सारा अपना मसला बता देना है जहाँ पे सीट्स रिजर्व आ रही हैं किस किस कैंपस को आपने ट्राई किया किस सिडी को ट्राई किया तो फिर जो भी हल होगा इस मसले का वो यूनिवर्सिटी आपको यहाँ पे बता देगी तो तरीक़ाकार सभी मसाल के लिए एक जैसा ही है और ये है कि फौरी तौर पर आप ई भी करें और साथ में यहाँ पर क्यूरी भी पुट करें अपने तो यहीं पर जो क्यूरी सेंड करेंगे वो यहीं पर उसका रिप्लाई आएगा अब तीसरा मसला ये है अगर हम देख लें उसको भी तीसरा मसला हमारा ये था कि आ, कुछ सब्जेक्ट शो नहीं हो रहे आपके तो अब उस मसले का हाल भी यही है कि एक तो ये है कि जो प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट होते हैं उसके पेपर्स नहीं होते अगर आप उसके बारे में डाउट है और फिर भी कंफर्म करना चाह रहे हैं तो फिर आपने इसी तरीके से करना है जो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ ये सपोर्ट सिस्टम में जाएंगे और सपोर्ट सिस्टम कहाँ पे आप यूनिवर्सिटी की साइड के ऊपर जाएंगे और बिल्कुल लास्ट में कंटैक्ट कंटैक्ट के बाद जब आप क्लिक करेंगे तो फिर ये वाला पेज ओपन होगा और इसके बाद आपने हेल्प को क्लिक करना है तो फिर आप आईडी पासवर्ड से लॉगिन करके यहाँ पे आ जाएंगे उसके बाद आपने उस मसले का हल भी आपने एक तो मेल करनी है -शीट डेट शीट एट द रेट वी यू डॉट ई यू डॉट पी के इससे कन्फर्म करेंगे आप और दूसरा क्यूरी लाजमी सेंड कर देंगे ताकि ये यूनिवर्सिटी के रिकॉर्ड में आए और वो भी आपको ये क्लियरली बता दें और यहाँ पे आपका जो डेट शीट है उनको आप सेंड करेंगे अपनी क्यूरी और साथ में आपने एक और काम करना है डेट शीट वालों को तो बता देंगे साथ में ये वो काम करेंगे जिनका पेपर्स कुछ शो नहीं हो रहे सब्जेक्ट शो नहीं हो रहे डेट शीट में तो उनको क्या कहेंगे आपने माई कोर्सेस में आना है माई कोर्सेज के अंदर इन रोल्ड कोर्सेस और सेमेस्टर में आपने जो भी सब्जेक्ट सेलेक्ट किए होंगे वो यहाँ पे आपके शो हो जाएंगे अब आपने फ़र्ज करें कि यहाँ पे आपके छः पेपर हैं लेकिन डेट शीट में आपके पाँच आ रहे हैं तो फर्ज करें ये नीचे वाले जो हैं वो पाँच आ रहे हैं ऊपर वाला जो है वो नहीं आ रहा तो इसको सेलेक्ट करेंगे सेलेक्ट करने के बाद जो बॉक्स ओपन होगा ठीक है आप ये आपका टीचर के साथ इंटरफेस होगा जो टीचर आपका है उस बुक का आपने उसको यहाँ पे लिख देना है कि आपका जो पेपर है वो डेट शीट में शो नहीं हो रहा ये वाला तो आप एक तो आपने डेट शीट वालों को भी कर दिया है और साथ में आपको भी बता रहे हैं इस मसले का हल बताया जाए जो भी सोलूशन है तो जो आ, पहले वाला चेंज डेट शीट आपने ई करनी है यूज़ करते हुए दूसरे के लिए भी आपने ईमेल और साथ में क्यूरी सेंड करनी है यानी उसके लिए दो काम है तीसरे के लिए जो है वो एक तो आपने क्यूरी सेंड कर देनी है जिनका सब्जेक्ट शो नहीं हो रहे और साथ में आपने दो जगह पे ये आपने फिल करना है क्यूरी वाला फॉर्म एक तो आ, डेट शीट में एग्जामिनेशन के अंदर जाके कंडक्ट में डेट शीट क्यूरीज और दूसरा माय कोर्सस जैसे भी आप देख रहे हैं तो यहाँ पे प्रॉपरली आप लिख के और लिखने में आपने बिल्कुल प्रॉपर एक कम्युनिकेशन पर इस्तेमाल करना है ताकि अगले बंदे को आपकी पूरी बात समझ आ जाए और मसला समझ आ जाए और वो आपको हल बता सकें तो ये थे कुछ तीन मसले जो स्टूडेंट को दरपेश हैं डेट शीट चेंज करने का इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता बस ये होता है कि जब आप डेट शीट डिलीट के बाद दूसरी जगह पे बनाना चाहते हैं या वही बनाना चाहते हैं तो जो सीट्स अवेलेबल होंगी उस टाइम आप उन्हीं सीट्स के मुताबिक बना सकेंगे ऐसा नहीं होगा कि डेट शीट डिलीट करने के बाद फिर आप उसी टाइम और उसी तरीके से बनाएं फिर जो अवेलेबल होगा उस वक्त उसी के मुताबिक एग्ज़ाम सेंटर में मसला आ सकता है जो रिज़र्व आ रहे हैं तो इसका भी सलूशन जो तरीकाकार आपको बताया है उसके मुताबिक आप फौरी तौर पर क्यूरी सेंड कर दें और उसका वेट का रिप्लाई करें ईमेल का आप ईमेल में रिप्लाई करें चेक करेंगे रिप्लाई और जो क्यूरी हैं क्यूरी के लिए आप दोबारा से इसको लॉग इन करेंगे यहाँ से मैं आपको तो बता देता हूँ कि मैं इसको यहाँ से बंद कर रहा हूँ यहाँ पर हम चले जाते हैं वेबसाइट के ऊपर वेबसाइट में बिल्कुल नीचे कन्टैक्ट जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन होगा फिर हेल्प और हेल्प के बाद यहाँ पे आपने लॉग इन करके चेक करना है तो चेक करते रहेंगे डेट शीट तब तक आप रीसेट नहीं करवा सकेंगे जब तक आप उनको ओके की तो ओके का रिप्लाई नहीं करते यानी वो आपसे पूछेंगे कि ये कंडीशंस हैं अगर आप कहते हैं तो हम डेट शीट आपकी डिलीट कर देते हैं तो नए जो टाइम और सीट्स होंगी वो आपकी जिम्मेदारी होगी आप ओके कर देंगे तो वो डिलीट कर देंगे डेट शीट को और बाकी जो है दो मसले हैं वो फिर आपने इसी तरह ही री सेंड करें और उसको चेक करते रहें उम्मीद है कि ये जो तरीका कार है आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा और आपका मसला सॉल्व हो जाएगा तो चलें मिलते हैं इंशाल्लाह किसी और वीडियो में और, और उसमें हम बात करेंगे कि नंबर्स आ, कितने आपको लेने होंगे फ़ाइनल टर्म में और मिड टर्म में कितना कितना पोर्शन ऐड होगा और किस तरह से रिज़ल्ट फाइनल बना के आपका फाइनल रिज़ल्ट डिकलेयर होगा तो चलें मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में चैनल को अभी तक अगर अगर क्लिक नहीं किया हुआ सब्सक्राइब बटन पे तो कर लें अल्लाह हाफिज़